हाय गाइस, मेरा ना तो क्या आपका भी सीसीटीवी कैमरा कुछ इसी तरीके से एनोइंग साउंड कर रहा है? काफ़ी ज़्यादा एनोइंग साउंड है ना, सर दर्द हो जाता है। चलो आओ इसे ठीक करते हैं। देखो मेरे पास जो डीवीआर है वो हिकविजन का है और कुछ ऐसा दिखता है। अगर तुम्हारे पास भी ऐसा ही डीवीआर है तो सेम टू सेम फंक्शंस रहने वाले हैं। सबसे पहले स्क्रीन पे राइट क्लिक करना माउस से एंड देन मेन्यू में चले आना। उसके बाद एडमिन पासवर्ड डालना होगा। अगर लॉक लगा है तो ठीक है, नहीं लगा होगा तो नहीं मांगेगा। देन फिर कन्फिग्रेशन को ढूंढना। कन्फिग्रेशन जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे, कन्फिग्रेशन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे बहुत सारे खुल जाएंगे सेटिंग्स, लेकिन सबको नहीं ध्यान देना। एक्सेप्शंस में जाना, एक्सेप्शंस लिखा हुआ मिलेगा, उधर जाना है और वहां पे ढूंढना है एक्सेप्शन टाइप में। ठीक है, एक्सेप्शन टाइप में जाने का है। उधर देखने का है कि एच फुल है मेरा यहाँ पे, तो टिक मार्क लगा हुआ है, यानी कि फुल होगा तो बीप साउंड करेगा। एक तरह का अलार्म है, यहाँ पे कई सारे अलार्म देखने को मिलेंगे। अब ये अलार्म होता क्यों है भला, मन में सवाल तो होगा ही। आखिर डीवीआर ऐसा साउंड करता क्यों है? जितने भी डीवीआर होते हैं सब साउंड करते हैं। ये एक तरह का अलार्म है। जैसे हम अलार्म सेट करते हैं सुबह उठने के लिए, बात अलग है कि अलार्म बजता रहता है, हम उठते नहीं है। वैसे इसमें अलार्म सेट होता है अगर एचडीडी में कुछ प्रॉब्लम आ गया, हार्ड डिस्क फुल हो गया या फिर नेटवर्क इश्यूज हैं, तो हमें बतलाने के लिए एक तरह का बीप अलार्म साउंड है ये। अभी क्या है, इसके ऑडिबल वार्निंग को टिक मार्क था तो अनटिक किया और अप्लाई कर दिया। एंड देन हमारा अगर वीप साउंड बंद नहीं हुआ तो एचडी एरर को सिलेक्ट करेंगे। फिर ऑडिबल वार्निंग में जो टिक मार्क किया हुआ है उसे अनटिक करेंगे एंड देन फिर इसे अप्लाई कर देंगे। अब जैसे अप्लाई करेंगे हम देखेंगे बीप साउंड हमारा बंद हो जाता है, पर मेरे डीवीआर में नहीं हुआ। तो इसमें कई अनेकों प्रॉब्लम है और उन प्रॉब्लम को देखते हैं कि आखिर क्यों अलार्म बजता है। देखो यहाँ पे रिकॉर्डेड एक्सेप्शन, इलीगल लॉगिन्स, आईपी कन्फ्लिक्टेड, नेटवर्क डिस्कनेक्टेड, एचटीटीटी एरर एंड एचटीटी फुल पे अगर कोई भी प्रॉब्लम होगा तो ये बीप साउंड करेगा। तो हम वन बाय वन सबको करके देख लेंगे। और क्योंकि मैं नेटवर्क के साथ कनेक्टेड नहीं हूँ तो मैं ऑल सिलेक्ट करूंगा। ऑल सिलेक्ट करने के बाद अनचेक करके अप्लाई कर दूंगा एंड देन फिर हमारा बीप साउंड आना बंद हो जाएगा। अगर आप नेटवर्क के साथ कनेक्टेड हो तो प्लीज वन बाय वन चेक करके करना, और अगर नहीं तो ऑल पे करो एंड ये मैटर ही क्लोज करो। मुझे तो पता चल गया कि मेरा डीवीआर क्यों आवाज कर रहा है। अब आपकी बारी, अब आप अपनी डीवीआर में चेक करो और प्रॉब्लम कमेंट करके बताओ मुझे। बहुत ही आसान था। तो इस वीडियो को करो लाइक, चैनल को करो सब्सक्राइब और अपने परिवार के बीच इस वीडियो को भी शेयर कर देना। मैं मिलता हूँ किसी नए वीडियो में नए टिप एंड ट्रिक के साथ, नए टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।